हेलो, खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हम लोग मोस्टली उन इश्यूज़ पे बात करते हैं जो कि मेजॉरिटी जो लोगों को अफेक्ट करें, चाहे कोई अमीर हो या गरीब हो, छोटा और बड़ा हो। तो आज का टॉपिक जो है वो है खराटे। जैसे आपको पता है कि स्नोरिंग एक बहुत बड़ा इशू है, मोस्टली सोशल इशू। और कई दफ़ा तो ये होता है कि मियाँ बीवी जो है वो लड़ भिड़ के मतलब एक दूसरे कमरे में चले जाते हैं कि जी आपके खराटे मुझे सोने नहीं देंगे। तो इसलिए और कई दफ़ा अनफॉर्चुनेटली तलाक या मतलब बात यहाँ तक पहुँच जाती है कि बहुत सारे शादीशुदा लोग जो हैं वो सेपरेट हो जाते हैं या इवन तलाक तक नौबत आ जाती है। तो इस सिलसिले में जो हमारी आज की वीडियो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। होपफुली आप इसको खुद भी ध्यान से सुनेंगे और इसमें होपफुली अगर आप खुद खराटे लेते हैं तो इससे आपको भी फ़ायदा होगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स से भी शेयर करें। तो खराटे जो है वो ऑलमोस्ट 50 to 60% पॉपुलेशन को अफेक्ट करते हैं। इवन छोटे बच्चे जो हैं वो भी खराटे मारते हैं। तो आज हम जो है वो जैसे कि पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं कि इसकी वजूहात हम देखेंगे कि हमारे जिस्म में वो क्या चीज़ होती है जिसकी वजह से खराटे एक तो पैदा होते हैं, इससे हम किस तरह बच सकते हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। और अगर खराटे सिंपल खराटे नहीं है बल्कि इसके साथ एक अंडरलाइंग बीमारी जिसे हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया या OSA भी बोलते हैं, अगर वो है तो उसका क्या होता है, उसका क्या इलाज है। और इसके बाद हम लोग जो लास्ट में एट द एंड हम डिस्कस करेंगे जो ख़ास बात है, जो हमारा एक नया ट्रेंड है कि वीडियो के आखिर में हम एक छोटी सी जो बड़ी इम्पोर्टेंट बात होती है उसको हम डिस्कस करते हैं और जिसे कहते हैं कि अच्छा और नेक काम जो है उसको फैलाना ज़रूरी है। तो लेट्स टॉक अबाउट के भी एक्चुअल खराटे है क्या, क्यों ये पैदा होते हैं और इसकी वजूहात क्या है। तो अगर देखें तो ये जैसे हमारा जो है वो मुंह का हिस्सा जो है जहाँ पे ज़बान है, ऊपर जो है वो नोज़ का हिस्सा जहाँ से हम लोग सांस लेते हैं, ये पीछे एक फेरिंक्स एरिया है वहाँ पे चला जाता है। और जैसे हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि जो सांस वाली नाली है वो सामने और खुराक वाली नाली उससे पीछे है। तो ये एक बड़ा ही डेलिकेट सिस्टम है जिसकी वजह से हम लोग खाना भी खा सकते हैं और सांस भी ले सकते हैं, मगर एक टाइम पे एक ही चीज़ हो सकती है, या तो आप खाना खा सकते हैं या आप सांस ले सकते हैं। जैसे आप स्वालो जब करते हैं तो आपको अपनी सांस को होल्ड करना पड़ता है। इसी तरह जब हम सांस ले रहे होते हैं तो खाना नहीं खा सकते, तो उसके लिए हमें दरमियान में खाने के दौरान में सांस भी लेना पड़ता है। तो अगर देखें तो ये जो है ये हेड है और ये चिन का एरिया है। तो कुछ लोगों में जैसे चिन जो है वो आगे बड़ी नहीं होती, जो थोड़ी सी पीछे होती है, उसका भी इम्पैक्ट होता है। वो किस स्ट्रक्चर पे होता है, लेट्स टॉक अबाउट इट। तो अभी देखें जैसे ये टांग है, ये टांग का पूरा हिस्सा, ये जो फ्रंट है, ये लिप्स है, इसी तरह ये चिन का एरिया है। तो ये देखें ये एक हम इसे कहते हैं पैलेट, जो मुंह के अंदर जो है वो जो जिसे हम छत भी कहते हैं, जो रूफ है जो मुंह की, उसमें जो टांग ऐसे पड़ी हुई है, उसके बाद ऊपर जो है वो हार्ड पैलेट होता है, उसके पीछे एक सॉफ्ट पैलेट होता है और जिसे हम पंजाबी में कां भी कहते हैं। अगर आप आ करके बोलेंगे तो वो ऐसे छोटा सा एक टिश्यू का वो मसल का हिस्सा है जो कि मूवमेंट करता है। और उसी की वजह से कई दफ़ा बल्कि शुक्र है जब हम खाना खाते हैं तो वो खाने को फैसिलिटेट करता है और पीछे जो खुराक वाली नाली की तरफ धकेल देता है। तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो जब हम सोते हैं, जब हम लेट जाते हैं, तो जो जिन लोगों की एक तो या तो ज़बान बड़ी है और बाकी दूसरे फैक्टर्स भी हम उस पर डिस्कस करेंगे, तो ये ज़बान जब पीछे की तरफ चली जाती है, वो पीछे की तरफ जब फॉल बैक हो जाती है तो ये जो है वो सांस की नाली के थोड़ा सा ऊपर आके उसको कवर कर देती है। तो जब हम सोते हैं तो पूरी की पूरी बॉडी जो है वो रिलैक्स हो जाती है और लामहाला जो है डीप स्लीप के दौरान में ये एरिया जो है पीछे हम फेरिस कहते हैं, ये एयरवे जिस पे लिखा हुआ है, वो भी रिलैक्स हो जाता है। और उसके रिलैक्स होने की वजह से जो एयरवे है वो थोड़ा सा ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है। और ये जो हम जिसे यूवुला कहते हैं, जिसे हम कहते हैं कां, जैसे पंजाबी में कहते हैं, वो जो पिछला हिस्सा है, वो जब हम सांस लेते हैं, सांस ऑब्वियसली लेना चाहे आप सोए हो या ना सोए हो या जाग रहे हो, तो वो जो है वैसे फड़फड़ाता है।
और उसके फड़फड़ाने की जो फ्रीक्वेंसी है उसकी वजह से साउंड क्रिएट होती है। और इतने ख़तरनाक किस्म के खराटे होते हैं, कई दफ़ा बंदा परेशान हो जाता है कि या अल्लाह ये क्या हो, या तो ट्रैक्टर चल रहा है या ऐसे जैसे कोई गेंदा घुसा आया या शेर धाड़ना शुरू हो गया है। और कई दफ़ा तो होता है जैसे ट्रेन चल रही डर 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 डर, तो आप इसको महसूस करें कि जैसे एक शडरिंग की साउंड आ रही होती है। ये शडरिंग साउंड जो है ये उसी युगला की वजह से होती है जो पीछे होता है। अगर आप उसको आ करेंगे तो आपको वो नज़र भी आ जाएगा। किसी आप छोटे बच्चे का या अपने पार्टनर का या अपने हस्बैंड या किसी भी बेटे का बेटी का आप देखें तो आपको वो नज़र आ जाएगा। उसकी वजह से ये सारी की सारी आवाज़ें पैदा होती हैं। तो अगर आप इस सारी एरिया को देखें तो ये जो है ये एक तरह से बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड हो जाते हैं एरिया। और वो जब उसकी वजह से जब हम सांस लेते हैं तो उसमें से फड़फड़ाहट होती है और बड़ी सारी डिफरेंट किस्म की आवाज़ें उसमें से निकलती हैं। तो ये देखें, ये पिक्चर बहुत ज़्यादा क्लियर तो नहीं, बट ये नॉर्मल एयरवे है। आप देखें इसमें से एयर जो ऐसे करके नीचे जा रही है, बड़ी क्लियर है। यहाँ पे सर इस साइड पे है और चिन ये है, इस तरफ सर ये है और चिन ये है। तो अगर जैसे ये ज़बान जो है वो बेस ऑफ द टंग जिसे हम बोलते हैं, अगर नीचे वो पीछे की तरफ गिर जाएगी तो वो उसको जो है वो ऑब्स्ट्रक्शन कर देगी। ये वो लंबी ज़बान नहीं जो बहुत सारे लोगों की होती है, कई दफ़ा वो बिला वजह बातें करते रहते। ये ज़बान असल में थिक ज़बान, और इसमें कई दफ़ा ये भी होता है कि अगर आपका ऊपर वाला ये साइनसेस जो है ये ब्लॉक है, आपको किसी चीज़ से एलर्जी है और आपकी नाक पहले ही बंद है, या आपका सेप्टम जो है वो अंदर से मुड़ा हुआ है। बहुत सारे मेजॉरिटी लोगों का नेज़ल सेप्टम जो है जो एक जो राइट और लेफ्ट साइड की नोज़ उसको वो डिवाइड करता है। अगर उसमें थोड़ा सा मुड़ा हुआ, उस वजह से कई दफ़ा आपका नाक एक साइड पे बंद रहता है, उस वजह से भी बेतहाशा खराटे आते हैं और बेतहाशा उसमें इश्यूज जो है वो क्रिएट होते हैं। तो ये उसकी एक बेसिक फिजियोलॉजी है कि खराटे क्यों पैदा होते हैं। अगर तो खराटे जो है वो इसी तरह रहें कि जी खराटे सिर्फ खराटे आवाज़ें हो रही हैं, तो बहुत सारे लोग उससे जीना मतलब सीख जाते हैं कि ठीक है यार, अब इस बंदे ने खराटे से मारने नहीं, अब इसको इग्नोर करो। होपफुली मेजॉरिटी लोग मतलब ये कर सकें। वो ये होता है कि फिर अल्टीमेटली कई दो कानों में उंगलियां घसेड़ेंगे, कुछ वो जो है वो ईयर प्लग्स होते हैं वो यूज़ कर लेंगे। बल्कि अब तो बोज वालों ने वो ख़ास तौर पे नॉइज़ रिडक्शन के वो बना दिए हुए हैं, जो स्पीकर्स हैं आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स। हम इसके जो ट्रीटमेंट ऑप्शन पे बाद में आएंगे। तो ये जो है वो उसकी बेसिक फिजियोलॉजी है कि ज़बान पीछे गिर जाती है और सांस आने की वजह से वो युगला उसके फड़खड़ाहट होती है। तो इसकी वजह क्या है, अब इसको हमने वो डिस्कस करना है कि हमें किस वजह से होती है। सो सबसे इम्पॉर्टेंट जो वजह है वो मोटापा है। जितने आप मोटे होंगे उतना ज़्यादा ये मसले मसाइल हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि आपका जो भी फालतू जो पेट है ये वो सारी चीज़ें हैं। एक तो आपने लोगों का खाना खा लिया, आपने बाकी लोगों के हिस्से का भी खाना खा लिया। अब जब वो सारा कुछ हो गया, वो फैट जमा हो गई, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गेट रिड ऑफ दैट अनलेस कि आप बहुत ज़्यादा डिटर्मिन है, बहुत ज़्यादा आपने कोशिश करनी है और जो बाकी पहले ज़िंदगी खाना खाया उसको भूल के अब लोगों के लिए थोड़ा सा खाना भी बचा दें, अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल करें। तो मोटापा जो है ना वो सबसे बड़ा इशू। अगर आपकी गर्दन पहले ही बहुत मोटी है और वो टिश्यू जो है वो बैक ऑफ द थ्रोट भी काफ़ी मोटे हैं, तो ऑब्वियसली वो सांस की नाली को वो रोके ही रोकेंगे। दूसरा, मेन में ये मतलब ज़्यादा कॉमन है, जो ख़वातीन में भी 25% में यूजली अफेक्ट करता है। आम तौर पे 50 to 60% जो मेन हैं उनमें ये इसका इंसिडेंस काफ़ी है। इवन बच्चों में भी काफ़ी इंसिडेंस है। तो उसके अलावा जो यूगुला है वो कई दफ़ा उसका साइज़ भी बड़ा होता है। जो मैंने पहले बताया कि वो पीछे जो होता है वो सॉफ्ट एरिया जो मूव करता है, वो जो है उस पर अगर वो टिश्यू ज़्यादा है या मास ज़्यादा है तो वो उसके वजह से भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। फिर आपने अगर आपको स्लीप अगर आपने 2-3 दिन नहीं सोए या कोई और किसी वजह से, अगर जैसे बंदे डीप स्लीप में जाते हैं तो इन्वेरिएबली वो जो है वो टिश्यू ज़्यादा रिलैक्स होता है और ज़बान नीचे की तरफ पीछे की तरफ जाके उसका गिरना काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। फिर वो उस वजह से भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो कुछ जो है वो लोग अनफॉर्चुनेटली ड्रिंक भी करते हैं। वो ड्रिंक करेंगे तो इसमें और मसले मसाइल भी पैदा होंगे। और वो अल्कोहल का एक काम भी ये भी है कि पिछले वाले जो टिश्यू है उनको रिलैक्स कर देता है। तो अगर आपकी डबल या ट्रिपल चिन आ रही है तो खुदा के लिए अपने आप का ख्याल करें, क्योंकि ये अल्टीमेटली आपको डिस्टर्ब करेगी और आपको इशू क्रिएट होंगे। एक और इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो फैमिली हिस्ट्री है। अगर आपके ख़ानदान में लोग खराटे मारते हैं तो मोस्ट लाइकली आप भी खराटे मारेंगे।
तो इसलिए फिर वो उसको थोड़ा सा फैमिली हिस्ट्री भी बन जाती है। कई दफ़ा उसमें वजह होती है कि माउस का स्ट्रक्चर जो है उस वजह से वो होता है, तो उसको समझने की ज़रूरत है। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट है वो इसका, अगर आप खराटे मारते हैं तो इस सेल्फ इज़ नॉट अ बैड थिंग। उसकी वजह यह है कि खराटे ठीक है आपने मारे और वो सारा जो है वो सिलसिला शोर क्रिएट किया, मगर अगर इसके साथ आपको स्लीप एपनिया भी है, यह बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपने इसको बड़े गौर से समझना है कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया अगर आपको है तो उसके बहुत ज़्यादा फिजिकल इश्यूज हैं, वो कॉम्प्लिकेशंस हैं, उसको समझने की ज़रूरत है। तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया क्या है, ये इसको थोड़ा सा समझें पहले। तो ये मैं आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि आपको खुद पता नहीं होगा कि आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है या नहीं है। आपके जो साथी हैं, आपकी वाइफ है, आपके हस्बैंड है, आपका बेटा है या बेटी है, या दूसरे लोग जो कमरे में आपके साथ हैं, वो आपको बता सकते हैं कि आपको स्लीप एपनिया है कि नहीं है। अगर तो आप सिर्फ खराटे मार रहे हैं तो इट्स नॉट अ बिग डील, है भी और नहीं भी है। मगर अगर आपको स्लीप एपनिया भी है, ओ ऐसे जिसे हम बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसमें आपने टंग जब पीछे चली गई और आपको सांस में दुश्वारी भी आ रही है, मगर इसमें जो कुछ चीज़ें हैं जैसे मैं अभी जिक्र करने लगा, ये बहुत ज़रूरी है। आप सारी रात सोए रहे, जैसे कहते हैं कि बिस्तर तोड़ते रहे, सुबह उठें तो फिर भी आपको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है और डे टाइम स्लीपीनेस है, आप काम पे गए हैं तो आपने बैठे बैठे सो गए हैं, बातें करते करते सो गए हैं, या आपको सवियर हेडेक रहनी शुरू हो गई है, आपको मेमोरी लॉस शुरू हो गया है, आपको हाई ब्लड प्रेशर शुरू हो गया है और मतलब बहुत ज़्यादा दूसरे इश्यूज हो गए। ये जो है ना, ये साइन है आपका स्लीप एपनिया का। एक बहुत इंपॉर्टेंट साइन जो है, जो आपकी वाइफ आपको बता सकेंगी कि आप जो है वो एकदम से रात को सोते हुए आपका सांस रुक जाता है। जब सांस रुकता है आप हड़बड़ा के उठते हैं, जब हड़बड़ा के उठेंगे तो फिर नींद डिस्टर्ब होगी, फिर दोबारा आप नींद की तरफ चले जाएंगे, तो दोबारा सोने की कोशिश करेंगे। ये जो है ये ख़ास अलामात हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की, और इस वजह से जो है वो शुगर, डायबिटीज़ और हाई ब्लड प्रेशर का भी इश्यूज काफ़ी रहता है। तो इसके अलावा आपको, अगर आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं तो गाड़ी ड्राइव करते करते सो गए तो आपको वो एक्सीडेंट का खतरा है। तो इसलिए जो मोटे बंदे हैं और वो उनको ये अलामात भी हैं, तो अपना आपका चेकअप ज़रूरी कराएं। हम इसकी मैनेजमेंट पे, इसके ट्रीटमेंट पे अभी थोड़ी देर तक आते हैं। तो ये आपने एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, जो लोग खराटे मारते हैं उनकी फैमिली से ये गुजारिश है कि प्लीज़ आप अपने जो प्यारे हैं उनका आप ख्याल करें, उनको देखें ये अलामात तो नहीं है। अगर ये अलामात है तो इसकी फौरी तौर पे इलाज की ज़रूरत है। और ये आप वीडियो सदका जारिया के तौर पे जो लोग खराटे मारते हैं उनको आप ज़रूर शेयर करें, ताकि उनको अंदाज़ा हो कि ये एक सिंपल चीज़ नहीं है। तो इसके अलावा आपको जो है वो कंसंट्रेशन भी आपकी मसला होता है। इसके अलावा कई दफ़ा बंदे गुस्से में बड़ा आ जाते हैं, जो बिला वजह का गुस्सा, बिला वजह की लड़ाई झगड़े, वो सारा सिलसिला, वो चिड़चिड़े हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि वो नींद तो पूरी नहीं होती, फिर वो अल्टीमेटली दिन के वक्त जो है वो सबकी ऐसी की तैसी, सबके साथ लड़ाइयाँ झगड़े, वो सारे का सिलसिला वो एक शुरू हो जाता है। तो ये इसके लिए इसको बहुत ज़रूरी है। तो इसको डायग्नोज कैसे करते हैं? इसको डायग्नोसिस का सिंपल तरीका ये कि पहले तो आपने देखना, अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं अगर आपको स्पेशली ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की अलामत है। एक्सरेज हो सकते हैं, आपका सीटी स्कैन, उससे वो पता चल सकता है कि क्या क्या मसले मसाइल हैं। इसके अलावा आप जो है वो MRI भी करवा सकते हैं। ये सारे एक वो सिलसिला, और बाकी ऑब्वियसली स्लीप स्टडी इज़ अ मस्ट। तो स्लीप स्टडी जो है वो आपने वो, अब तो आजकल, पहले हमारे स्लीप सेंटर होते थे कि जिसमें आपको जाके रात को सोना पड़ता था, वो आपको डिफरेंट तरह की लीड्स लगा देते थे, सर पे लगा देते थे, और उसके अलावा उसमें आपकी EEG, आपकी ब्रेन वेव्स को समझते थे, आपका हार्ट रेट कैसा चल रहा है, आपका ब्लड प्रेशर कैसा चल रहा है, आप सोए हुए टांगे तो नहीं मार रहे इधर उधर, या आप इरिटेबल तो नहीं है। ये सारी की सारी चीज़ें वो स्लीप के पैटर्न को रिकॉर्ड करते हैं। तो ये स्लीप एपनिया जो है उसमें आप उसको बेहतरीन तरीके से आपको समझ आ जाती है स्लीप स्टडी से। मगर आजकल जो है वो होम स्लीप स्टडीज भी होनी शुरू हो गई हैं, वो भी बहुत ज़्यादा रिलायबल हैं। आपको किसी जगह जाके रहने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो हमारे जो स्लीप लैब हम उसे बोलते हैं, स्लीप लैब, अब US में तो बहुत सारी हैं, पाकिस्तान में भी चंद एक जगह पे हैं। तो जो होम स्लीप स्टडी है अब उसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा रवाज हो गया और आपको बहुत सारी अच्छी इन्फॉर्मेशन उससे भी मिल जाती है।
तो इसके अलावा आपकी आई मूवमेंट्स को देखते हैं, और वो हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर जो है वो ब्लड, आपका ऑक्सीजन लेवल देखते हैं। अगर आपका ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप हो जाए ड्यूरिंग स्लीप स्टडी तो ये बैड साइन है। इसका मतलब है कि जब आप सोते हैं तो आपकी ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से आपके दिमाग को और आपके जिस्म को इनफ ऑक्सीजन नहीं मिलती। अगर इनफ ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो आप जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान भी रहेंगे, आपको कंसंट्रेशन का मसला, वो मेमोरी के जो सारी सिम्टम्स मैंने पहले जिक्र किया वो सारी की सारी आ जाएंगी। तो ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जो है वो एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर है, उससे बचने की ज़रूरत है, उसका इलाज कराना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए ट्रीटमेंट क्या है? अभी आप खराटे ले लें या ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया ले लें, तो उसके लिए जो बेहतरीन ट्रीटमेंट है, मतलब डॉक्टरों से बचें तो बेहतर है। अगर आप अपना वेट रिड्यूस कर लें 10 से 15 किलो, अगर आप मोटे हैं और आपको जिस्म भी मोटा है और बाकी चीज़ें भी है, तो आप पहले तो एक काम है अपना वेट रिड्यूस करें। तो उसके बाद अगर आप खुदा ना खास्ता ड्रिंक करते हैं तो उसको ड्रिंक करें, आप जो है वो ख़त्म करें ड्रिंक को। उसके अलावा स्लीप डेप्रीवेशन वो उसको आप बेहतर कर सकते हैं। टाइम पे सोएं, टाइम पे उठें। और इसके अलावा जो एक बेहतरीन तरीका है, ये आप सारे जो हमारे बहन या हमारे भाई सब दोस्त अहबाब से ये है कि अगर जो ज़्यादातर लोग खराटे मारते हैं वो जब आप सीधा लेटते हैं, जब आपका सर ऐसे करके लेटे होते हैं, सर ये है पैर इधर है, अगर आप साइड पे चले जाए तो आपको जो है वो खराटे ऑटोमेटिक ऑल्टर हो जाते हैं, ये बंद हो जाते हैं, क्योंकि उससे वो टंग जो है ना वो उधर एरिया को जो ऑब्स्ट्रक्ट कर रही है पीछे ज़बान जो है वो ठीक हो जाती है। तो आपने स्लीप जो है ना वो डेप्रीवेशन को ख़त्म करना है। अगर नेज़ल कंजेशन है उसमें आपने उसको ख़त्म करना है। तो ये एक बहुत इसेंशियल एस्पेक्ट है, आपने इस पर ज़रूर काम करना है। अगर आपको एलर्जी है तो आपने उसको भी इम्प्रूव करना है। तो इजी रेमेडीज़ क्या है? अब इसकी जो हमने वो जिक्र तो कर दिया है कि जी आप सीधा मत सोएं। अगर आप एक बंदा बहुत ज़्यादा खराटे मार रहा है तो आप देखें, अगर आप उसको ऐसे करके मूव करेंगे वन साइड और दी अदर, या राइट या लेफ्ट पे, तो उसके खराटे बंद हो जाते हैं। एटलीस्ट पर थोड़ी देर के लिए तो बंद हो जाएंगे, अगर मुस्तकिल बंद नहीं होते। तो इसका हल ये है कि आप एक तो अपनी साइड पे लेटें, जो सुन्नत भी है वो राइट साइड पे ऐसे अपना जो हाथ रख के सोएं। अगर वो नहीं है तो आप ऐसे कर सकते हैं कि एक लंबा सा बॉडी पिलो हम उसे बोलते हैं, जैसे हमारे तकिए होते हैं, गोल तकिया भी है, उसको अगर 2 रख लें तो 2 रख लें, वो अपनी बैक में पीछे रखें। वो बैक में पीछे रखेंगे तो टांगों में, तो वो आपको सीधा नहीं लेटे देंगे, आपको साइड पे लेटेंगे, तो उससे आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और वो बहुत सारे खराटों से भी जान छूट जाएगी। दूसरा ये कि आप लेके जो टेनिस बॉल्स होते हैं, टेनिस बॉल लेके वो आप जो है वो उसको बांध लें अपनी, वो जिसे कहते हैं कि थाइज के नीचे रख लें। तो जब आप उससे आप सीधे नहीं लेटेंगे, क्योंकि आपको एहसास होगा कि आपने साइड पे लेटना है, तो वो जो है उस वजह से भी काफ़ी ज़्यादा बचत हो जाएगी और आप अपने साइड पे लेटेंगे। तो ये एक अच्छा एक अंदाज है। उसके अलावा नेज़ल स्ट्रिप्स मिल जाती है, अब इसको आप नोज़ के ऊपर ऐसे रखेंगे तो उसको ऊपर उठा लें, तो जो स्ट्रिप्स जो हैं वो थोड़ी सी सख्त भी होती है, मगर आप यू गेट यूज टू इट, तो उस नोज नेज़ल पैसेजेस को ओपन करने के लिए वो एक अच्छी चीज़ है। या आप अपना अगर आपका नोज़ ब्लॉक रहता है तो आप उसको स्टीरॉयड के जो नेज़ल स्प्रे वो भी यूटिलाइज कर सकते हैं, उससे भी आपको बेनिफिट होगा, आपकी नोज़ जो है वो खुल जाएगी। तो उसके अलावा जो है ना वो हमारे कई दफ़ा तकिए जो हैं वो सराहने जो हैं वो, जिसे हम सराहना भी कहते हैं, पिलो जो हैं वो सदियों पुराने चल रहे होते हैं। तो कोशिश करें कि उसका गुलाफ जो है वो कम से कम उसको हर 2-3 हफ्ते बाद ज़रूर धोएं, क्योंकि उसमें कई दफ़ा डस्ट माइट आ जाते हैं और दूसरी तीसरी चीज़ें होती हैं, उसको आप करें। तो आप आज जाकर अपना तकिया ज़रूर देखिएगा, अगर उसमें से आप देखें कि बदबू भी आ रही है और बाकी सारा सिलसिला भी हो रहा है, तो उस पर कैसे सो सकते हैं। और उसमें बहुत ज़्यादा एलर्जी की जो चीज़ें हैं वो आपके नाक के अंदर जाएंगी, क्योंकि आपका नाक बिल्कुल तकिए के साथ लगा होता है। स्पेशली अगर आप कोशिश करेंगे कि आप लेफ्ट हैंड साइड पे सोएं या राइट हैंड साइड पे सोएं, तो आपने वो करना है कि वो उसका कवर भी चेंज करना है और अपना तकिए को चेंज कर। ये नहीं कि आप जाके बिला ज़रूरत पैसे खर्च करने शुरू कर दें, मगर एटलीस्ट साफ़ सुथरा रखें ताकि वो आपको एलर्जी की सिचुएशन उसमें ना हो। इसके अलावा अगर आपको आदत है कि अपने बिल्ली या कुत्ता, होपफुली नर कुत्ता, मगर आप उसको बेडरूम में लेके आते तो वो ना लेके आए। उसकी वजह है कि उससे एलर्जी के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, उसको आपको मसले मसाइल शुरू हो जाएंगे। ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, आपका इसको अमल करना है और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आपके खराटे बड़ी हद तक इससे कम हो जाएंगे। तो इसके अलावा और क्या चीज़ें हैं कि ओरल अप्लाइंसेस भी मिल जाते हैं कि जो आपके डेंटिस्ट आपको हेल्प कर देगा, वो आपको मुंह में रखें ताकि
उसमें से आपको हवा जो है वो आसानी से वो स्पेशली बनाने पड़ेंगे, मगर उससे कई दफ़ा होता है माउथ ड्राई होना शुरू हो जाता है और बाकी दूसरी चीज़ें भी हो जाती हैं। इसको कई दफ़ा लोग रिटेनर भी कहते हैं। रिटेनर जो है वो डेंटिस्ट ही आपको रिकमेंड कर सकता है, आप उसको देखें। अगर आपको स्लीप ऐप सी पैक मिल जाता है, बड़ा ईजिली मिल जाता है, छोटे छोटे आते हैं, वो आप उसको ले लें। उससे वो एयर जो है वो फोर्स करती है, फोर्स एयर जब जाती है तो आपका जो बैक ऑफ द थ्रोट है वो ओपन रहता है, तो उसकी वजह से वो एयरवे ओपन रहता है और आपको खराटे भी नहीं आएंगे, आपका स्लीप एपनिया भी जो है वो इम्प्रूव कर जाएगा। आप देखेंगे आपकी ज़िंदगी एकदम से चेंज हो जाएगी, आपके गुस्सा लड़ाइयाँ झगड़े बड़ी हद तक कम हो जाए, क्योंकि आपकी नींद पूरी हुई, आप चिड़चिड़े नहीं है, आप जो है बिला वजह से लोगों के गले नहीं पड़ रहे। तो ये बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा बहुत सारी सर्जरीज अवेलेबल हैं, जैसे यूवला, जैसे हम कहाँ कहते हैं, अगर हम उसका थोड़ी सर्जरी भी कई दफ़ा लोग करते हैं, उसको छोटा साइज छोटा कर देते हैं, उसको MMA भी कई दफ़ा एक्सटेंसिव सर्जरीज हैं। साउथ ईस्ट एशिया में हम नॉट श्योर के लोग कितना अवेलेबल हैं वो करने के लिए, तो बिला वजह डॉक्टर का हाथ मत चढ़िएगा, क्योंकि उससे नुकसान का ज़्यादा खतरा, फ़ायदा कम। तो इसके अलावा और भी इसकी हाइपोग्लासल जो है वो नर्व, एक खास नर्व होती है, उसकी स्टिमुलेशन भी वो कर सकते हैं, मगर ये बहुत हाईली स्पेशलाइज्ड एरियाज हैं, इसको बगैर प्रॉपर असेस किए इसको नहीं करना चाहिए। तो आज की ख़ास बात, जैसे हमने वादा किया और पहले भी हम लोग करते रहते हैं, अब ये है कि देखें, खराटे जो है ऑब्वियसली अगर एक आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ खराटे मारते हैं तो एक खामी उनमें होगी, मगर बहुत सारी खामी हम सब लोगों में भी है। तो हमें ये देखना है कि हम किस तरह लोगों की खामियों के साथ उनको बर्दाश्त करें, क्योंकि बहुत सारी खामियां हम में भी हैं, हम परफेक्ट नहीं हैं, मैं खुद परफेक्ट नहीं, बहुत सारे इश्यूज हैं जो कि पर्सनालिटीज़ के हैं, बिहेवियर के हैं, एटीट्यूड के हैं। तो जैसे कहते हैं कि जियो और जीने दो, आप अपनी चीज़ों को पहले देखें कि हम में क्या इश्यूज हैं, हम अपने आप को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि लोगों को उनकी कमियों के साथ एक्सेप्ट करना सीखें। थैंक यू सो मच, जज़ाकुमुल्लाह खैर, आपकी अटेंशन का शुक्रिया।